हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल माई ड्रग्स जानकारी में, जहां आपको मिलती हैं दवाई के बारे में बेस्ट संपूर्ण जानकारी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लुपिसिस्ट सिरप के बारे में। सो फ्रेंड्स, अगर इस सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी लेनी है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए बात करते हैं लुपिसिस्ट सिरप के बारे में। दोस्तों, ये लुपिसिस्ट सिरप लुपिन कंपनी का बेस्ट ब्रांड है। अगर इसमें कंटेंट की बात करें तो इसमें डाइफेन, हाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट हैं। दोस्तों, अगर प्राइस की बात करें तो इसके 100 ml की कीमत 73 है। और यह हर मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। नंबर 1, लुपिसिस्ट सिरप गाढ़े म्यूकस अर्थात कफ को पतला करके खांसी से राहत देता है और खांसी को दूर करता है। नंबर 2, ये श्वसन मार्ग से हवा को अंदर लेने व बाहर निकालने में भी आपकी मदद करता है। नंबर 3, यह खांसी की फ्रीक्वेंसी को कम करता है, अर्थात खांसी बार बार आती है उसको कम करता है। नंबर 4, ये एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों में पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में जलन आदि से भी राहत देता है। नंबर 5, ये सूखी खांसी या कफ वाली खांसी में भी लाभदायक है। यह सिरप डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, लुपिसिस्ट सिरप का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें और इसके लेबल को भी आप एक बार अवश्य देखें या पढ़ें। अब बात करते हैं इसके डोजेज के बारे में। 18 साल से ऊपर वाले एज को 10 ml सुबह खाना खाने के बाद, 10 ml शाम को खाना खाने के बाद में ली जानी चाहिए या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार लें। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि नंबर 1, उल्टी आना। नंबर 2, पेट में दर्द। नंबर 3, सिर में दर्द होना। नंबर 4, नींद आना। और इसके अलावा और अगर भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आप इस दवा से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। दोस्तों, अगर आप हमारे माई ड्रग्स जानकारी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी ओर से आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।